আপনারা দেখছেন এনপিএস নিউজ, সবার সাথে সবার মাঝে। নমস্কার, এনপিএস নিউজ চ্যানেল থেকে আপনাদের সবাইকে স্বাগত জানাই। আমি মনিদীপা ব্যানার্জি, ফরএভার লিভিং প্ল্যাটফর্মে আজকে সবাই এসেছে, একসঙ্গে একত্রিত হয়েছে ফোরসিসি সেমিনারে। এখানে অনেক এফবিওরা আছেন ফোরসিসি অ্যাচিভ করে, যারা এসেছেন ফরএভার লিভিং প্ল্যাটফর্মে। তাদের আজকে সারাদিন কেমনভাবে কাটলো, তাদের এক্সপিরিয়েন্স আজকে আমি জেনে নেব তাদের থেকে। তো আমি প্রথমেই জানতে চাইবো সৌরভদার কাছ থেকে, সৌরভ সামন্ত, ওনার কেমন লাগলো আজকে সারাদিন ফরএভার প্ল্যাটফর্মে এনজয় করে, সারাদিন হোটেল মিডিলটন ইনে কাটিয়ে ফাইভ স্টারে কেমন লাগলো, স্যার বলুন যদি। নমস্কার, আমি সৌরভ। আমি লাস্ট আড়াই বছর হলো, অর্থাৎ প্রায় তিরিশ মাসের মতো আমি ফরএভার লিভিং এর সঙ্গে যুক্ত। আমি লাস্ট দেড় বছর ধরে এই ফোরসিসি অ্যাচিভমেন্ট করে এই রকম কলকাতার বিভিন্ন ফাইভ স্টার হোটেলে আমি পুরো দিন কাটাই। তো এটা একটা অন্যরকম একটা প্ল্যাটফর্ম, যে প্ল্যাটফর্মে আপনার হেলথ এবং ওয়েলথ দুটোকে একসাথে সমন্বয় পাওয়া যায়। এরকম প্ল্যাটফর্ম আমার তো জানা নেই, জানি না আপনাদের জানা আছে কিনা। তো আমরা এরকম পুরো দিনই কাটাই লাস্ট এই প্যান্ডামিক সিচুয়েশনের জন্য। বিগত এক বছর প্রায় আমরা ফাইভ স্টার হোটেলে আমরা এইরকম দিন কাটাতে পারিনি সারাদিন। বাট আজকে এই এক বছর পর যে কাটিয়ে যে এক্সাইটমেন্ট, এই এক্সাইটমেন্ট কাউকে বলে বোঝানোর মতো না, মানে জাস্ট অ্যামেজিং। আমার তো ভীষণই ভালো লাগছে, এই যে ফাইভ স্টারে আসা এটা আমাদের চলতেই থাকে। এখানে না আসতে পারলে, মানে এক বছর পর যে এলাম আমরা, এখানে না আসতে পারলে ভালো লাগে না। ফাইভ স্টারে আসাটা মনে হয় প্রত্যেক মাসে এটা আমরা জীবনে একটা শক্তি নিয়ে বাড়িতে ফিরি, এমন ভালো লাগা এটা মুখে মনে যত বলি ততই কম বলে প্রকাশ করা যাবে না। ধন্যবাদ। আমি রঞ্জিতা দিকে জিজ্ঞেস করবো, আপনার সারাদিন এখানে কাটিয়ে কিরকম লাগছে? নমস্কার, আমি রঞ্জিতা। তো আমরা ফাইভ স্টারে অ্যাচিভ করেছি এবং করছি, এখানে আসিও সারাদিনের যে এনজয়মেন্ট, তো এটা আমাদেরকে একটা অক্সিজেনের মতো, যেটা আমরা একদিনে নিয়ে যাই এবং সারা মাসের কাজের যে এনার্জিটা সেটা আমরা পাই, যেটা পরের মান্থে আমরা এসে সেই একইভাবে আমরা এনজয় করতে পারি। আমি চাই সবাই এখানে আসুক, আরও সবাইকে টিমের যাতে নিয়ে আসতে পারি এবং সারাদিন প্রচুর মজা আনন্দ করতে পারি। থ্যাংক ইউ। আমি তো ভেরি গুড ইভিনিং স্যার, অ্যান্ড এনপিএস নিউজ চ্যানেলে আপনাকে স্বাগত। তো আজকের এই মাহলে আমরা আপনার সঙ্গে কথা বলতে পেরেছি, এটা আমাদেরও ভালো লাগছে। তো স্যার একটা জিনিস জিজ্ঞাসা করবো, যে টোটাল অল ওভার বেঙ্গলে ডাইরেক্ট সেলিং বিজনেসের জায়গা থেকে আপনাকে বেঙ্গল টাইগার বলা হয়, তো স্যার আপনার কি মনে হয় এবং কেন এটা সবাই বলছে, যদি কিছু বলে? দেখি, গুড ইভিনিং সবাইকো, থ্যাংক ইউ। জব হাম ইয়াহ ডাইরেক্ট সেলিং ইন্ডাস্ট্রি মে নেটওয়ার্ক মার্কেটিং শুরু কিয়ে থে, বেস্ট বঙ্গাল সে বিজনেস শুরু কিয়ে থে, और उस समय सबसे ट्रेनिंग यहाँ करते करते बार बार प्रोग्राम कर रहे थे, तो बड़े बड़े लोग आ रहे थे, बुजुर्ग लोग आ रहे थे, बहुत सारे एक्सपीरियंस होल्डर आ रहे थे, बहुत सारे रिटायर्ड टीचर आ रहे थे। तो जब इतने हजारों हजारों लाखों लाखों का भीड़ जब उन्होंने देखा, तो वो बोले कि सर आप बंगाल में इतने हजारों हजारों लोगों को एक अच्छा लाइफ दे रहे हो नेटवर्क मार्केटिंग के थ्रू, तो आप इस बंगाल का मेन टाइगर बन जाए। उसी दिन से जब साइंस सिटी में हमारा प्रोग्राम हुआ था, तो उसी दिन से मेरा नाम का उपाधि दिया गया था बंगाल टाइगर, और तब से लेके आज तक मुझे बंगाल टाइगर के नाम से जाना जाता है नेटवर्क मार्केटिंग। वाह, ग्रेट सर, थैंक यू। और मेरा दूसरा जो सवाल था सर, कि आज जो माहौल है या इतने सारे आदमी जो आपके साथ जुड़े थे और रेगुलर वाइज जो मोटिवेट हो रहे हैं आपके द्वारा, तो सर आपका क्या फीलिंग है, आप इतना मोटिवेशन कैसे मिलता है? आप तो पावर बैंक है, तो पावर बैंक भी कम हो जा रहा है, तो आप तो ट्रांसफार्मर है, तो इस बारे में अगर कुछ सर बोलेंगे। देखिए, जब भी मैं प्रोग्राम करता हूँ, आज मैं इतने इतने सारे कंट्री जब घुमा, और आज मैं अपने टीम को, लोगों को जब मैं मोटिवेट करता हूँ, उनसे मिलता हूँ,
तो जितना वो मेरे से एक्साइटेड होते हैं उससे कई गुना ज्यादा मैं ही उनसे एक्साइटेड होता हूँ। मतलब मेरी एनर्जी वहाँ से आती है कि मैं इतने लोगों को खुशियाँ दे पा रहा हूँ, इतने अच्छे ये लग्जरियस लाइफ में एक आम लाइफ से अच्छे लाइफ में कन्वर्ट हो रहे हैं, तो ये मुझे और एक्साइटमेंट और एनर्जी सबसे ज्यादा मुझे ऑडियंस से मिलता है और मैं उन्हें और एनर्जी दे पाता हूँ। ग्रेट सर। तो सर और लास्ट मेरा जो क्वेश्चन है कि आपका फ्यूचर गोल क्या है, कि सब आदमी लोगों के लिए, हम लोगों के लिए आपका फ्यूचर गोल क्या है? देखिए, डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है जो आज पूरी दुनिया इसको समझ चुकी है और इंडिया में भी आज करोड़ों करोड़ों का ये इंडस्ट्री बनने जा रही है और बन चुकी है, 6,000 करोड़ क्रॉस कर चुकी है। आने वाले 5 साल में लोग, हर आदमी, हर घर, प्रत्येक घर में डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को समझ में, और अभी भी आज के इस पैंडेमिक सिचुएशन के बाद जो आज जान रहा है पूरी दुनिया कि हमें जॉब से या हमें ट्रेडिशनल बिजनेस से जितनी इनकम चाहिए, जो हमारा लाइफ चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है, तो कहीं ना कहीं डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री बहुत बड़ा पार्ट है और उसमें मल्टी लेवल मार्केटिंग जो है, जो इसकी मजा जान गया वो दुनिया का बादशाह बन के जीता है। और मैं सभी के लिए बोलूंगा, जितने भी लोग प्रोग्राम में आते हैं, जितने भी लोग प्रोग्राम को सुनते हैं, मैं हमेशा बोलता हूँ कि जिस दिन आप नेटवर्क मार्केटिंग के बिना, हम एक मिनट भी नहीं जी सकते, हर चीज हमें नेटवर्क मार्केटिंग के थ्रू ही मिलता है, और जिस दिन नेटवर्क मार्केटिंग लोग समझ जाएंगे वो राजा की जिंदगी जिएगा। और सर लास्ट क्वेश्चन बोलते तो और एक क्वेश्चन मेरा दिमाग में आ गया, वो करना चाहिए सर, जो फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स है उसके बारे में अगर कुछ आप बोलेंगे, ये क्या है, क्या बिजनेस है, जस्ट 30 सेकंड या 40 सेकंड। देखिए, ये कंपनी 42 साल पुरानी कंपनी है, 160+ कंट्री में ये कंपनी चल रही है और 42 साल से जो बिजनेस स्टेबल होके एक 160+ कंट्री में चल रही है, तो समझ रहे हैं कि ये कितनी पावरफुल बिजनेस है। इसका सबसे बड़ी खासियत है ये क्वालिटी प्रोडक्ट प्रोवाइड करता है, यूनिक प्रोडक्ट प्रोवाइड करता है, जो कि और बाकी में जो होता है, लेकिन फॉरएवर में 42 साल में मैंने ये जाना कि आज जो ये जिस कंट्री में ये गया वहाँ से कभी वापस नहीं आया, बल्कि वहाँ के सरकार ने, वहाँ के पब्लिक ने इसे प्राउड फील होके एक्सेप्ट किया इसे। और आप भी आइए और स्वागत है हमारे फॉरएवर कंपनी में, और बहुत ही बेहतरीन और खूबसूरत, मैं अगर बोलूँ तो 21वीं सदी का सबसे टॉप कंपनी बोलूंगा तो अच्छा वर्ड नहीं है, लेकिन खूबसूरत बोलूंगा तो पूरी दुनिया का अगर सबसे खूबसूरत बिजनेस है तो वो फॉरएवर लिविंग। थैंक यू वेरी मच सर, एंड एनपीएस हम लोगों का जो चैनल है इसमें आने के लिए आपको बहुत सारा धन्यवाद, और आपका ये आपका साथ जो बंदे जो भी थे सबके लिए हम लोग की तरफ से वार्म विशेस रहेगा। तो सर थैंक यू सो मच, थैंक यू, फिर मिलेंगे। थैंक यू सो मच सर। আপনারা দেখছেন NPS News, সবার সাথে সবার মাঝে।